क्या हाल है दोस्तों। इलेक्ट्रॉनिक 13 में आपका स्वागत है। ये हमारे पास एक जियो का मोबाइल है जो कि ऑन नहीं हो रहा, जिसका कि चार्जिंग जैक ख़राब है। इसी की वजह से ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा। इसका हम चार्जिंग जैक को लगा देंगे क्योंकि बैटरी चार्ज नहीं हो रही। फ़ोन ऑन कैसे होएगा, बैटरी डाउन है। तो बिल्कुल आसान तरीके से आप इसका चार्जिंग जैक लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये हमने पेस्ट लगा दिया इसके ऊपर। बमी के SMD के साथ उतार देंगे। एयर को रखें 1 से थोड़ी सी ऊपर और हीट को रखें 250 या 300 के आसपास। इस पत्ते को सबसे पहले देख लें, इसे उतार लें ताकि ये अगर ये ख़राब हो गया फिर दोबारा बटन लगाने पड़ेंगे। लग तो जाएंगे लेकिन फिर टाइम वेस्ट होएगा। ये देख सकते हैं, ये जो उतर चुका है। ये उतर चुका है। माइक वगैरह प्रॉपर लगा हुआ है, माइक वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आई। हम इसका जैक लगाएंगे, इसे थोड़ा सा साफ कर देंगे पेट्रोल के साथ। ये हम अच्छी तरह साफ कर देंगे। ये हमने अच्छी तरह इसे साफ कर दिया है। अब इसके प्रिंट है जो साफ दिख रहे हैं, हम इसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगा लेंगे। इसके जो प्रिंट वगैरह है वो पहले जैक डलाया होगा, टूट वगैरह गए हैं। जैसे कस्टमर लगाते टाइम पुट्ठा सीधा जैक लगा देता है, इसके कारण ही इसके प्रिंट ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन इसके अंदर जो मेन प्रिंट है जिसके साथ चार्जिंग चलेगी वो प्रिंट है इसका पहला और लास्ट वाला। ये प्रिंट इसके मेन होते हैं जिसके ऊपर हमारे फ़ोन का चार्जिंग चलता है। इसके 5 प्रिंट होते हैं, पहला और लास्ट वाला, ये मेन है। इनके ऊपर अगर ये ना होगा तो फिर आपको जंपर लगाना पड़ेगा। अगर ये है तो आपका चार्जिंग जैक चल जाएगा, चार्जिंग आपका चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। इसे हम अच्छी तरह कर देंगे। ये पेस्ट लगा दिए, सोल्डरिंग अच्छी तरह कर देंगे ताकि जैक की मजबूती बन जाए, क्योंकि इसके नीचे प्रिंट वगैरह कम है जहाँ सोल्डरिंग, ताकि सेट के सोल्डरिंग फैल जाए और इसकी मजबूती जो है वो बन जाए। इसे हम साफ़ कर देंगे अच्छी तरह। बिल्कुल आसान तरीके से साफ़ हो जाएगा ये। अगर आपके पास सोल्डर निकालने वाली वायर है उसके साथ भी आप साफ़ कर सकते हैं थोड़ा बहुत सोल्डरिंग इसके अंदर। जैसे ये इसके साथ भी साफ़ हो जाएगा। जो प्रिंट वगैरह है वो साफ़ हो चुके हैं।
ये आप देख सकते हैं। अब हम जैक के ऊपर सोल्डरिंग कर देंगे। ये आप देख सकते हैं। इसके ऊपर यहाँ पर सोल्डरिंग करना ज़रूरी है ताकि जैक की मजबूती बन जाए। इसके ऊपर सोल्डरिंग हो चुकी है। अब हम इसे फिट कर देंगे। देख सकते हैं प्रिंट इसके प्रॉपर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब हम इसमें जैक लगा देंगे। सोल्डरिंग वगैरह लगा दिया है। एयर को बस 250 के ऊपर, ना हीट को 250 के ऊपर, एयर को आप 1 पे सेट कर लें ताकि जो जैक का हमारा वो ख़राब ना हो पाए। अब सिर्फ प्रिंट को चेक कर लें। ये जैक लग चुका है। बिल्कुल आसान तरीके से लग चुका है। अगर कहीं से टेढ़ा वगैरह लगता है तो आप दोबारा हीट करके भी इसे सीधा कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। देख सकते हैं। अब हम इसके ऊपर जो इसकी पिन है उसके ऊपर सोल्डरिंग कर देंगे काबिये के साथ। ये देख सकते हैं, थोड़ी सी पेस्ट लगा देंगे इसके ऊपर। हमने पेस्ट लगा दिया। अब हम इसके जैक की सोल्डरिंग कर देंगे। ये लग चुका है जैक। अब हम इसे चेक करा देंगे। जैक लगाना बिल्कुल ही आसान है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये हमारा जो जैक का प्रॉपर काम कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप चार्जिंग जैक लगाओगे एक आधी बारी आपको दिक्कत आएगी, फिर आपको चार्जिंग जैक बिल्कुल आसान तरीके से लगाना आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारे इलेक्ट्रॉनिक 13 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमें सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको जल्द मिल जाए। हमारे इलेक्ट्रॉनिक 13 को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद सर।